लोमड़ी की बीमारियां और खरगोश का इलाज। एक दिन लोमड़ी बहुत बीमार हो गई। वो बस्त्र पर लेटी लेटी कहने लगी, आह, मुझे तो बुखार है, शायद जुकाम भी। तभी उसका दोस्त एक उछलता कूदता खरगोश आया, हाथ में चम्मच और शहद की बोतल। खरगोश बोला, डॉक्टर खरगोश हाजिर है। उसने शहद में गाजर का रस मिलाया और लोमड़ी को पिला दिया। लोमड़ी ने मुन्ना बनाया, ये कैसा अजीब सा जायका है। खरगोश हंसा, ये खास खरगोश टांक है, पीने के बाद दौड़ भी लगाओगी। अगले लम्हे लोमड़ी उछल कर बोली, सच में, मैं तो ठीक हो गई। और दोनों हंसते हंसते बाग में भागने लगे। जो भी अपनी माँ से प्यार करते हैं वो इस वीडियो को जरूर लाइक करेंगे और मुझे फॉलो करेंगे।